नमस्कार दोस्तों। तो आज हम ये अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। मैंने मस्ट एंड हार्बर की ये घड़ी मंगवाई है मिंत्रा से। ये मुझे पड़ी है 845 या 75 की पड़ी है। अभी इसमें प्राइस मेंशन नहीं है, इसके निकालना पड़ेगा इस इनवॉइस को, तब उसके पीछे लिखा होगा। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कैसी निकलती है। ये यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ इसे। सील पूरी पैक है, मिंत्रा से लिखा हुआ है। तो ये यहाँ से मैं इसको कट कर देता हूँ। ये मैंने कट कर दिया। ये बाकी का वहाँ से काफ़ी नॉर्मल पैकिंग लग रही है, ऐसे ही डाल के दे दी अंदर से, कोई प्रोटेक्शन नहीं डाली। और ये ऐसे ही सेलो टेप वगैरह लगा दिया, वाइट टेप देखने में लग रही है पैकिंग की। ये लेबल वगैरह, बैच नंबर वगैरह दे रखा है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। लगता है इसे भी यहाँ से कट करना पड़ेगा तब ओपन होगी। यहाँ से इसे कट कर लेता हूँ और ये ओपन हो गया। हो इस बॉक्स के अंदर दिया है, छोटा सा बॉक्स है ये मस्ट एंड हार्बर का। और इसे यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करता हूँ और ये रही हमारी घड़ी। ये फोल्ड वगैरह करके दी है, ठीक ठाक लग रही क्वालिटी अभी। बाकी तो इसे अभी निकाल के देखता हूँ। यहाँ से काफ़ी हार्ड पैकिंग कर रखी है इन्होंने। और ये कुशन सा दे रखा है, उसमें भी उल्टा लपेट दिया था घड़ी को। और ये इसका वारंटी कार्ड दे रखा है इसमें। अब मुझे नहीं पता कितने मंथ की वारंटी है, वो तो पढ़ना पड़ेगा इस कार्ड को, इसको बाद में देखते हैं। बाकी काफ़ी हैवी लग रही है घड़ी। ये इसका स्टिकर वगैरह है, काफ़ी हैवी लग रही है और फीलिंग अच्छी आ रही है। ओके, थैंक यू। बाकी अब इसको पहन के देखेंगे क्या फीलिंग आती है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। बाकी आगे इसका आगे बताएंगे कैसी ये चल रही है, कितना टाइम चलेगी। ओके, थैंक यू। एक बार क्लोजअप लुक थंबनेल के लिए।